even national governor and central government has to allow this government to function in the interest of the public. And at the same time, today, Madam Mamataji requested Lieutenant Governor to see Kejriwalji. No response from Lieutenant Governor. Again in the evening, all four Chief Ministers has addressed to the Lieutenant Governor around 8:45. We want to see him. Unfortunately, there is a message. He is out of form. Hope he has gone out. Ultimately, our demand is very clear. We have to sort out the issue immediately. And also, they must allow this elected government to function smoothly. That is our demand. It is very unfortunate. Politics always, there will be politics. But both the center and state has to work together. Then only we can do some service to the people. Or otherwise, central government or lieutenant governors or governors should create problems for the government. Then it will be very difficult. It is not according to cooperative federalism under the spirit of democracy. That is our demand. Immediately they have to sort out the problem. And also this government has to function for the public safety. That's why we came here. We are expressing our solidarity. Tomorrow also we are having NITI Aayog. Even all opposition governments has to function democratically. We are all democratically elected governments. Let him please. As the issue is set by our honorable Andhra Chief Minister, our dear Chief Minister, we came here to show our support to Delhi Chief Minister. To save the democracy system in this country, whatever Chandrababu Naidu ji told about the role of the left-hand governors and governors and central governors. So we demand the Prime Minister to interfere in this issue and take necessary steps to solve this problem. All of us knows that Delhi is the country's capital city. The state government what the situation arises here with some problem. Central government must take immediate steps to resolve this problem. For that reason we came here. We have totally behind Delhi Chief Minister. We demand Honorable Prime Minister to interfere and solve this problem. Easy. We all are here to express our sincere solidarity to Delhi Chief Minister. The issue we know because of the attitude of the central government, this happened. We
US is a democratic country and a federal system we are following. But our central government is restricting our federal system. That is the main threat to the country, not to the Delhi government only, but to the whole country. At this juncture, this protest action of Delhi Chief Minister, all nation are with him. All democratic thinking people are with Delhi Chief Minister. Now we express our solidarity at this time. Yes. हमने सब एक साथ में मिलके अरविंद जी का घर पे आई हुई है इसी के लिए कि हम लोग को सर्वे पे एक्सप्रेस करने के लिए. पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स का अंदर में रहता है. पॉलिटिक्स को भी किसी को पसंद होता है, किसी को पसंद नहीं होता है. डेमोक्रेसी में कोई कोई पॉलिटिकल पार्टी इधर उधर की क्षमता में आते हैं और स्टेट में पार्टी का ही क्षमता रहेगा, इसका कोई जरूरत नहीं है. ऑपोजिशन पार्टी जो है इसको भी एक मर्यादा भी होता है. और आज दिल्ली अगर कैपिटल हो, दिल्ली में 2 करोड़ का करीब जनता है, उसका पूरा काम 4 महीने से बंद होकर पड़ा है. इससे दुखद बात और कोई नहीं हो सकता, और कुछ नहीं हो सकता है. अगर चीफ मिनिस्टर कोई टाइम मांगे माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर से और 6 मिनट का टाइम भी वक्त भी नहीं निकाला थोड़ा भेंट करने के लिए, तो क्या होगा? किसका दरवाजा खटखटाएगा? उसका टॉप लीडर कौन है? चीफ मिनिस्टर का पास गवर्नर होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है. तो 6 मिनट का 6 सेकंड का टाइम भी नहीं मिला. ये तो आपस में बैठ के सॉल्व कर देना चाहिए. इतना दिन क्यों लगा? 6 दिन से देखिए जेल में डेढ़ साल हो गया है. हम लोग तो चाहते हैं इसको एंड हो, इसको खत्म हो. आज दिल्ली में फिर पावर क्राइसिस अगर हो तो किसका गलती होगा? आज दिल्ली में पॉल्यूशन इतना ज्यादा हो तो इसमें अगर मीटिंग करे और मीटिंग ठीक से सफल ना हो तो एक्चुअल पब्लिक का ही सबसे ज्यादा गड़बड़ होता है. पब्लिक सबसे बड़ा फेस करता है. तो इसी के लिए हम लोग चाहते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हो गया है. डेमोक्रेसी में कोई पॉलिटिकल पार्टी का ईंधन पे ऐसा पॉलिटिकल क्राइसिस नहीं होना चाहिए जो पॉलिटिकल क्राइसिस के लिए कोई देश का सरकार को भुगतना पड़े और जनता को भुगतना पड़े. इससे तो इंतजार करना ठीक है. जब इलेक्शन होगा दिल्ली का लोग अगर पसंद करेगा तो दिल्ली गवर्नमेंट आपका गवर्नमेंट रहेगा, अगर नहीं पसंद करेगा तो जाएगा. जनता को ऊपर छोड़ दो ना. लेकिन एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का साथ भी अगर उसका भी कोई गलती है तो उसको गलती का खिलाफ में आप लोग वो ये तुम्हारा गलती है ठीक है, इसमें आपस में इसको ठीक कर. लेकिन ये ठीक नहीं है कि 4 महीने से ये मैटर सॉल्व ही नहीं हो रहा है. और एक दिल्ली का कैपिटल में अगर ये अवस्था हो जाए तो देश भर क्या होगा? ये तो कभी किसी का साथ हो सकता है. आप 6 दिन से एक चीफ मिनिस्टर बैठे धरना देकर लेफ्टिनेंट गवर्नर के घर में, अगर इसमें अगर किसी को ना नजर आए तो हर राज्य में ये चीज हो सकता है. तो देश का भविष्य क्या होगा? लोकतंत्र का भविष्य क्या होगा? इलेक्टेड गवर्नमेंट का भविष्य क्या होगा? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का भविष्य क्या होगा? कॉन्स्टिट्यूशन को ऐसे हम पॉलिटिकल पार्टी का ओर से फेंक देने नहीं सकता है. कॉन्स्टिट्यूशन बाबा साहेब अम्बेडकर ने बनाया बहुत चिंता करके, बहुत सोच के बनाया था. अभी मैं रियली सॉरी टू सी द सिचुएशन.
हम लोगों ने देखिए, हम लोग दिल्ली आए कल मीटिंग के लिए, अगर हम नहीं आते उसका घर में सॉलिडारिटी नहीं दिखाने के लिए तो हमको अच्छा नहीं लगते। जैसे अटल जी हमारा इतना सीनियर लीडर है, उन्होंने हॉस्पिटल में अपने देखने किया कि हम एक साथ काम किया। भाई कोई कोई चीज लोकतंत्र में होता है जो राजनीति से भी ज्यादा हटकर जाके करना पड़ता है। हम लोग क्या कर सकते हैं? हम लेफ्टिनेंट गवर्नर को लेटर लिखा कि हम लोग को टाइम दे दीजिए, हम लोग को परमिशन दे दीजिए, वी वांट टू एक्सप्रेस आवर सॉलिडारिटी, वी वांट टू मीट अरविंद जी। गवर्नर का हाउस है, गवर्नर का परमिशन लेना है, ठीक है, आपको भी मानो। तो आपने परमिशन, आपने मना कर दिया, मना कर दिया, रिटन रिप्लाई, हम रिटन लेटर भेजा, आप रिटन नहीं रिप्लाई दिया, लेकिन घर वाले बोल दिया कि नहीं आना चाहिए। दूसरी बात है चंद्रबाबू नायडू जी, विजयन जी, माशावी जी, मैंने एक लेटर लिख के रिक्वेस्ट किया है, अगर उसको सबमिट करना मना है, वो हम बताया नहीं, लेकिन वो पहले रुक तो रही है इसी के लिए कि आपको साथ हम मिलने चाहते हैं, आपका साथ हम ये बातचीत करने चाहता है, जैसे बातचीत इसको शॉर्ट आउट हो जाए। तो आपने घर से रिप्लाई आया क्या? घर वाली बोला कि इज आउट ऑफ द होम, तो हम कहां जाए? हम लोग देखिए कितना टाइम इंतजार किया, शाम से 3-4 घंटा हम लोग भी इंतजार किया है। हम लोग भी सुबह में ईद करके, आज ईद का दिन है, फेस्टिवल करके उसका बाद हम वापस आया, अभी तक हम ऐसा ही कर रहा है, ये भी समझना चाहिए। हम लोग को भी टाइम का कीमती होता है, तब भी अगर हमारा कोई, आज खाली दिल्ली के बारे में नहीं, कोई जगह पे कोई चीफ मिनिस्टर का कोई दिक्कत होगा, अगर दिक्कत सच है, अगर जेनुइन है, अगर कॉन्स्टिट्यूशन का प्रॉब्लम है, तो हम जरूर रहेंगे, क्यों नहीं? हम पॉलिटिक्स के ऊपर में उठ के भी हम रह सकते हैं, ये हमारा सॉलिडारिटी है। हम ये नहीं चाहते हैं कि इशू पे झगड़ा हो, हम चाहते हैं इशू सॉल्व हो जाए, और दिल्ली को जनता ने जो मैंडेट दिया है उसको रेस्पेक्ट करना चाहिए। सामने लोकसभा का चुनाव है, आपको पसंद नहीं है तो आप जाओ वोट में जाओ, जाके लोगों को समझाओ क्या है, ये तो आपका भी हित है, उसका भी हित है, सबका हित है, लेकिन जबरदस्ती करके जो भी मर्जी हम कर ले, हमारे पास क्षमता है, ये नहीं होना चाहिए। इट इज नॉट फेयर एंड फ्री ऑल्सो। हमने कल पीएम का साथ मीट करेंगे, नीति आयोग का मीटिंग है, हम लोगों ने चीफ मिनिस्टर लोग आए हुए हैं, हम लोग चाय का टाइम में हम लोग मिलकर कहेंगे कि आप इसको सॉल्व कर दीजिए। अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर बात नहीं सुनते हैं तो यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री एंड दिल्ली इज द कैपिटल। अगर दिल्ली का एक छोटा सा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो देश का कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा? अगर दिल्ली नहीं, आप लोग सब दिल्ली में रहते हैं, और दिल्ली का अगर ये हाल है तो देश का क्या क्या मैसेज जा रहा है बाहर में? गलत मैसेज जा रहा है। इसके लिए हम लोग तो देखिए, हम लोग तो 6 दिन तक हम इंतजार किया है, हमें नहीं कि आज ही आया, हम 3 दिन पहले भी अरविंद जी को हम मैसेज भेजा था, देख क्या है, आप लोग को सब ठीक हुआ कि? हम लोग तो देखिए आज का दिन में तो हर आदमी का साथ, हर आदमी का कनेक्ट रहते हैं, और चीफ मिनिस्टर का सॉलिडारिटी हमारे साथ, हर चीफ मिनिस्टर का अच्छा रिलेशन है। अगर बीजेपी का कोई स्टेट चीफ मिनिस्टर हमको फोन करके कहते हैं ममता जी ये थोड़ा देखो, हम क्या नहीं करेंगे? हमको भी किसी को कहना है तो क्या बोलेगा कि नहीं आप हमारा बीजेपी पार्टी नहीं है, इसी के लिए हम नहीं सुनेंगे? ये तो गवर्नमेंट दूसरा है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रिलेशन तो होना चाहिए, सेंटर का साथ स्टेट का एक रिलेशन होता है, और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में चाहे विंग पार्टी का हो चाहे अपोजिशन पार्टी का हो, काम करने का तो रिश्ता होता है। दिस आर वॉट कल्चर, इट नेवर हैपेंस आरडीएम, कभी नहीं हुआ। इसी के लिए दुख का साथ कहने पड़ते हैं कि हम लोग दिल्ली आए हुए हैं, हम बात जरूर पीएम को कहेंगे कि आपका पास मिलती है, बट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री प्लीज सॉल्व दिस प्रॉब्लम। दीदी दो सवाल आपसे है, दीदी दो सवाल ये है कि एक, इस मौजूदा हालात के लिए किसको जिम्मेदार मानती है, और दूसरा क्या अभी भी आप लोग एलजी हाउस जाएंगे, ट्राई करेंगे मुख्यमंत्री से मिलने की? दोनों सवाल के अलग अलग। देखिए एक तो लेफ्टिनेंट गवर्नर को हम कॉन्स्टिट्यूशन का मुताबिक, हम कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट को मानते हैं, हमने लिख के अपील किया है कि आपको सब मिलने दो, अरविंद जी का सब मिलने दो, तो ना दिया अरविंद का सब मिलने, ना दिया उनका सब मिलने, तो हम क्या कर सकते हैं? हम लोकतंत्र में जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का मुताबिक ही काम कर सकता है, वी ट्राइड आवर बेस्ट, दिस इज नॉट डेमोक्रेसी।
डेमोक्रेसी में हम एक चीफ मिनिस्टर का सद मिलने नहीं सकता है, डेमोक्रेसी में हम एक लेफ्टिनेंट गवर्नर का सद नहीं मिट कर सकता है, दिस इज नॉट डेमोक्रेसी। नंबर टू, आपने जो कहा है क्या सॉल्व करना, हु इज रिस्पॉन्सिबल, हु इज रिस्पॉन्सिबल, आई वी डोंट वांट टू ब्लेम टू एनीबॉडी, हम इसको सॉल्व करने चाहते हैं, वी शुड बी ब्लेम, इज इट द टाइम टू टेल ऑल दिस, वी वांट दैट दिस प्रॉब्लम शुड बी सॉल्व। दीदी अभी इसके बाद फुल स्टेटहुड, फुल देखिए एक बात हम बाद में चर्चा करेंगे, अभी देखिए अभी ये बात हम चर्चा नहीं करेंगे, कि हम चर्चा करेंगे तो रूलिंग पार्टी का पहले डिमांड था, वो भी आप देख लो जो बीजेपी पार्टी का पहले से डिमांड था, इट इज नॉट दैट दे आर रेजिंग इट टुडे। दीदी इसके बाद भी एलजी हाउस आप लोग जाएंगे या नहीं जाएंगे, अभी आप लोग एलजी हाउस परमिशन नहीं दिया है, अगर परमिशन नहीं दिया है तो हम लोग को इतना छोटा सा भी मत समझो कि हम लोग रास्ता का स्ट्रीट फिगर्स है, हम लोग को भी इज्जत होता है, लोकतंत्र में किसका इज्जत होता है कि हम लोग 3-4 घंटा इंतजार किया है, हम लोगों ने ऑफिशियली परमिशन मांगा है, हम लोगों ने अपील किया है, हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया है, अभी देखो हम तो लेटर भेजा सरकार बने का अंदर लग जाए, अभी देखो 200 रुपया चंद्रबाबू नायडू जी, मैंने विजय जी कुमार स्वामी जी मिलकर हम लोग भी लेटर दिया है, वो भी 2 घंटा हो गया 2.5 घंटा हो गया, और हम क्या कर सकते हैं, झगड़ा करना तो कोई बात नहीं है, पुलिस बोलता है नहीं आओ उधर में, मत जाओ उधर में, नहीं आओ, अरे कोई गवर्नमेंट नहीं रहेगा, अगर गवर्नमेंट काम नहीं करने देगा तो अगर कोई बड़ा इंसिडेंट हो गया कौन देखेगा, नाइदर स्टेट गवर्नमेंट और द सेंट्रल गवर्नमेंट, देन हाउ द चिल्ड्रन कैन बी पेरेंटलेस। दीदी क्या ये सही एक तरीका है कि सीएम जाकर के खुद धरने पर बैठे एलजी हाउस में जाकर के? मैंने देखा था जयललिता जी एकदम धरना में बैठे थे, मैं फर्स्ट रिकॉर्ड बताती हूँ, जब उसका पानी का कोई प्रॉब्लम हुआ था तो कभी कभी चीफ मिनिस्टर लोग कहाँ जाएंगे, उसको भी लोकतंत्र में क्या अधिकार नहीं है, उन्होंने तो मीट करने किया, उन्होंने तो धरना करने नहीं किया, कि आपसे अपॉइंटमेंट, अगर अपॉइंटमेंट नहीं दिया तो क्या करेंगे, वो उनका हक है। दीदी जिस तरह से ऑफिसर्स कह रहे हैं कि उनके साथ सीएम हाउस में मारपीट की गई, तो देखिए उसके बारे में हम कोई चर्चा नहीं करेंगे, हमारा रेस्पेक्ट गवर्नमेंट का पास भी है ऑफिसर का पास भी है, हम चाहते हैं दोनों सॉल्व करें। दीदी व्हाई डू यू थिंक द कांग्रेस इज नॉट पार्टिसिपेटिंग और गिविंग सपोर्ट टू आम आदमी पार्टी इन दिस एंटायर? आई डू नॉट नो, बिकॉज़ कांग्रेस हैज देयर ओन एग्जिस्टेंस इन दिल्ली, सो दे डोंट वांट दैट अदर पॉलिटिकल पार्टी शुड ग्रो, इट इज देयर इंटरनल, दिस इज देयर प्रॉब्लम, आई कैन नॉट से अबाउट ऑल दिस। ममता जी आई हैव अ क्वेश्चन, राष्ट्रपति जी नहीं है, नहीं तो माननीय राष्ट्रपति जी को हम बोल सकते थे, ये तो हम कह सकते हैं, लोकतंत्र में तो पड़ा पड़ा है, हम प्राइम मिनिस्टर को बोलेंगे जब इसको इंटरवेंशन करके इसको सॉल्व कर दीजिए। थैंक यू।